हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके पास पोको कंपनी का फ़ोन है और आपके मोबाइल में यहाँ पर साउंड में प्रॉब्लम आता है, आपके मोबाइल पर साउंड यहाँ पे नहीं आ रहा है, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पर कैसे ठीक करेंगे, तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर कई बार क्या होता है कि जब आप लोग यहाँ पर वीडियो वॉच करते हैं तो यहाँ पर साउंड में दिक्कत आता है, या फिर साउंड यहाँ पे सुना ही नहीं देता है, या तो फिर साउंड यहाँ पर अटक के आता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर इसको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर क्या करना है, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल को एक बार रिस्टार्ट कर लेना है, क्योंकि रिस्टार्ट करने के बाद ज़्यादातर जो प्रॉब्लम रहता है वो यहाँ पे ठीक हो जाता है। तो आपको एक बार ट्राई करके ज़रूर देखना है। और उसके बाद यहाँ पर आपको अपने मोबाइल में ब्लूटूथ को चेक करना है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आप लोग यहाँ पर अपने मोबाइल में ब्लूटूथ डिवाइस को कनेक्ट कर दिए रहते हैं, तो ऐसे में आप लोग यहाँ पर उसको बंद नहीं करते हैं, तो इस वजह से भी आपको यहाँ पर प्रॉब्लम आ जाता है। तो इसको भी आप लोग यहाँ पर चेक कर लीजिए। और आपको उसके साथ साथ अपने मोबाइल का वॉल्यूम बटन भी चेक कर लेना है। कई बार आप लोग यहाँ पर अपने फ़ोन को साइलेंट मोड में रख देते हैं, तो इस वजह से भी आपको प्रॉब्लम आता है। तो साइलेंट मोड से हटा देंगे तो आपका प्रॉब्लम यहाँ पर ठीक हो जाएगा। और दोस्तों, यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको अपने मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट को चेक करना है, क्योंकि अगर आप लोगों ने सॉफ्टवेयर को अपडेट नहीं किया रहता है और आपके मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट आया रहता है, तो ऐसे में आपको प्रॉब्लम आ सकता है। तो आप लोग यहाँ पर जब भी आपके मोबाइल में सॉफ्टवेयर अपडेट आता है तो आप लोग यहाँ पर उसको अपडेट कर लीजिए, ताकि आपको कोई भी प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को ना मिले। तो इन सभी तरीकों को दोस्तों आपको यहाँ पर अपने मोबाइल में अप्लाई करना है, फिर दोस्तों आपकी प्रॉब्लम यहाँ पर सॉल्व हो जाएगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।